हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक तथा शेयर कीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमारे घर में जो सीलिंग पंखा होता है वह चलने पर अगर चूं चूं की आवाज़ करने लगता है तो हम उस आवाज़ को कैसे ठीक कर सकते हैं घर पर। ये देखिए दोस्तों, यह पंखा जला हुआ नहीं है, लेकिन यह पंखा चलने पर चूं चूं की आवाज़ करने लगता है। तो हमें सबसे पहला उपाय यह करना है कि सबसे पहले हमें इसमें तेल लगाना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमको हल्का हल्का तेल लगाना है। वैसे तो सीलिंग पंखा में तेल लगाना नहीं होता है, क्योंकि सीलिंग पंखा में बेरिंग होता है और बेरिंग में तेल नहीं ग्रीस लगता है। फिर भी हमें यहाँ पर हल्का हल्का तेल लगाकर देख लेना है। अगर इतना करने के बाद हमारा पंखा सही हो जाता है तो हमें इस पंखे को खोलने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। ये देखिए, इस तरह से पंखे में हल्का हल्का तेल लगाना है, ज़्यादा तेल नहीं लगाना है, क्योंकि अगर हम पंखे में ज़्यादा तेल लगा देंगे तो तेल अंदर चला जाएगा और फिर पंखे के कॉइल को जला देगा। ये देखिए दोस्तों, इतना ही तेल लगाना है इस पंखे में। अगर यह पंखा फिर भी सही नहीं होता है तो हमें इस पंखे को सीधे से खोल लेना है। पंखे में बेरिंग लगा होता है दोस्तों। ये देखिए, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यह पंखे का ऊपर वाला ढक्कन है और यह नीचे वाला ढक्कन है। तो देखिए, दोनों पंखे के ढक्कन के बीचों बीच बेरिंग लगा हुआ है और यह बेरिंग सूख गया है। तो यह बेरिंग इस तरह से सूख जाता है तो पंखा चूं चूं की आवाज़ करने लगता है। तो हमें बेरिंग में अच्छे से ग्रीस भरना है। यह तेल लगाने पर काम नहीं करेगा, इसमें हमें अच्छे से ग्रीस भरना है दोनों बेरिंग में, फिर हमारा पंखा सही हो जाएगा। दोस्तों, 2-4 दिन पहले मैंने एक वीडियो देखा था। उस वीडियो में एक बंदा बता रहा था कि हम अपने सीलिंग पंखा को बिना खोले दोनों बेरिंग में तेल कैसे लगा सकते हैं। वह बंदा यह बता रहा था कि इस होल में हमें तेल भरना है। तो दोस्तों, यह गलती हमें नहीं करना है। इस होल में हमें तेल नहीं भरना है। दोस्तों, अगर हम सीलिंग पंखा के ऊपर वाले होल में तेल भरेंगे तो वह तेल नीचे वाले बेरिंग तक नहीं पहुंच पाएगा। इस होल में अगर हम तेल को भरते हैं तो वह नीचे वाले बेरिंग तक नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि यहाँ तक पहुंचने के लिए कोई रास्ता ही नहीं है। तो हमें इस वाले होल में तेल नहीं भरना है, क्योंकि यह वाला होल यहाँ तक ही आया हुआ रहता है। अगर हम इसमें तेल भरेंगे तो तेल यहाँ पर निकलेगा और हमारे पंखे के सभी कॉइल में आकर फैल जाएगा। इससे पंखा चलेगा तो नहीं, लेकिन पंखा चालू करते ही जल जाएगा। तो हमें यह गलती नहीं करना है। अगर हमारे सीलिंग पंखे में चूं चूं की आवाज़ आती है तो हमें सबसे पहले पंखे को खोल लेना है और पंखे के दोनों बेरिंग में अच्छे से ग्रीस को भरना है। दोस्तों, पंखे के बेरिंग में अच्छे से ग्रीस को दबा दबा कर भरना है। इससे हमारा पंखा चूं चूं की आवाज़ नहीं करेगा और पंखा लंबे समय तक चलेगा। तो बेरिंग में हमेशा ग्रीस लगाना होता है दोस्तों। सीलिंग पंखा में आप तेल कभी ना लगाएं।